रिलैक्स, ढीला बिल्कुल लूज, एक लंबी सांस में छोड़ें, ढीला बिल्कुल लूज, रिलैक्स, लूज बिल्कुल, ढीला, लूज, लूज, जी। हाथ पीछे बिल्कुल लॉक कर लीजिए, ढीला बिल्कुल, पूरी बॉडी रिलैक्स हो गई सर? बहुत रिलैक्समेंट। हेलो गाइस, मैं मोहसिन हसन, डॉक्टर मुस्लिम न्यूरोथेरेपी सेंटर। ये हमारे शमशीर अंकल जी हैं। ये स्पेशली हमारे वीडियोस देखकर सऊदी से आए हैं। इनको बहुत ज़्यादा आईबीएस की परेशानी थी, नाभि की दिक्कत थी, पेट की बहुत ज़्यादा दिक्कत थी, गैस इनको बहुत ज़्यादा बनती थी। हर टाइम ऐसा लगता था कि मुझे पेट में बहुत ज़्यादा दिक्कत है, गैस बनना, परेशानी रहना, इरिटेशन रहना, यहाँ तक कि सर हमारे दिमागी तौर पर भी बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके थे। एंजाइटी इतनी ज़्यादा हो गई थी कि हर टाइम परेशान रहते थे। अब हमने अंकल जी को ट्रीटमेंट दिया है। अंकल जी आप बताइए कैसा फील कर रहे हैं? बहुत बेहतर महसूस हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, और इनसे बहुत मुझे आराम मिला है। अभी आज 5वां दिन है ट्रीटमेंट लेते हुए, और बहुत मुझे परेशानी थी। 17 साल से मैं बहुत इसको 17 साल से परेशान थे अंकल जी? मैं बहुत परेशान था। कतर से लेके मैं वहाँ तक सऊदी में भी कई डॉक्टरों को दिखाया, लेकिन मुझे ये चीज़ नहीं मिली। अब मुझे जाके न्यूरोथेरेपी इनका मैंने देखा, वीडियो देख के मैं यहाँ पर आया और बहुत मुझे रिलैक्स मिला है अल्हम्दुलिल्लाह, और बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। सऊदी वालों से कहना चाहेंगे, इंडिया वालों से कहना चाहेंगे? बिल्कुल आएँ और यहाँ पर मौका दें। जो इस तरीके के मर्ज से मुब्तला हैं वो इंशाल्लाह आएँ। कोई मेडिसिन, कोई दवा की जरूरत नहीं, कोई दवा की जरूरत नहीं, कोई कुछ नहीं, सिर्फ अपने। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।